AU Singh Deo. Thank you, sir. So the Railway Minister began his speech with a forewarning that these are challenging times, maybe one of the toughest, in the looming shadow of a lukewarm economy. International slowdown, recommendations of the Seventh Pay Commission, etc., and its own operating inefficiencies. So it's been difficult to spell out targets. Sir, as you know, we are the cheapest railway in the world. We are charging the least amount of fares, passenger fares. And if the Honorable Minister wants to be popular, the government wants to be popular and not increase the fares, which we welcome. We also welcome the passenger fares not to be increased. But as the CEO, the minister must realize that the Indian Railways need to make a profit. The figures that are with me say that they are making a loss of around 30,000 crores, draining the financial health of the railways. To be popular for the service of the people. So I've already suggested to the minister, Honorable Minister, in the consultative committee, which I am a member of, and also in the House previously, that just like the government subsidizes petroleum products, agricultural products, northeastern states, border states, and so on, railways also needs to be supported by the finance department. If the government wants the prices, passenger prices, freight prices to be less, then why should the railway suffer? Let the finance department support the railways. Railways need to make a profit. We are the cheapest, one of the cheapest railways in the world. So that's a well-known fact. The Joe Sarkar aayi previously, Joe Mantri aaye, unhone ek rail line nahi shuru karne ki announce kar di apne state mein, apne nirvachan mandali mein, ya Delhi se apni area mein. Consequence ye hua ki aaj railways ke paas paisa nahi hai. 16 lakh crore ke projects pending. Ye kahan se karenge? Kar nahi sakte. Maine inse consultative committee mein ye bhi kaha tha ki sahab cancel kar dijiye kuch. Aapse nahi banta. Aapko people will point fingers udhar se idhar se jo previous government mein the to aap committee bana dijiye. Hum log kar denge. Jo viable nahi hai, jinki zarurat nahi hai, unhe karne ki hame zarurat nahi. Khair, Mantri ji, jo soche, jo samjhe, kare. Iski zarurat badi zabardast hai, bahut jaldi honi chahiye. Isliye Odisha mein jo project shuru kiye, ek special SPV vehicle ke saath shuru kiye hain. I think Odisha may be one of the first states in the country to do so. Jahan kuch projects liye hain hamare area mein, Bolangir Khurda, Koraput area mein liye hain, jahan सरकार ने जमीन फ्री दी है और प्रोजेक्ट कॉस्ट 50% दिया है. ये पार्टनरशिप अब सब जगह मेरे ख्याल में आ रही है और दिस इज अ वेलकम चेंज. सर, पहले मैं उड़ीसा की बात करना चाहूँगा, समय कम है, कभी कभी अपनी बात रह जाती है. ठीक, तो हम मंत्री जी को धन्यवाद देते हैं कि मंत्री जी ने उड़ीसा के लिए बड़ा अच्छा बजट दिया. हम लोग खुश हैं, वी आर हैप्पी. वी हैव कंग्रेचुलेट द गवर्नमेंट, द एनडीए गवर्नमेंट एंड द मिनिस्टर, ऑनरेबल मिनिस्टर. सो उन्होंने एक डेडिकेटेड कॉरिडोर दिया है खड़गपुर से विजयवाड़ा. फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड एटी टू करोड़ का बजट दिया है. लास्ट टाइम भी बजट बढ़ के दिया था, पर एक रिक्वेस्ट है मंत्री जी से, बजट आप देते हैं बढ़ के
उसमें रिमिशन नहीं होना चाहिए। एंड में जब पैसे कम हो जाते हैं, कुछ हो जाता है, तो 30%, 20%, 25% रिमिशन हो जाते हैं, ये नहीं होना चाहिए। लास्ट टाइम भी कुछ रिमिशन किया था इन्होंने। उड़ीसा से 14,000 करोड़ की रेवेन्यू है इंडियन रेलवे को। हाउ द रेलवे रूट लेंथ अक्रॉस उड़ीसा इज लेस देन 2,500 किलोमीटर विथ एन एवरेज ऑफ 15.03 किलोमीटर पर 1,000 स्क्वायर किलोमीटर एज अगेंस्ट द नेशन एवरेज ऑफ 19 किलोमीटर। रेलवे डेंसिटी इज मच लोअर कंपेयर टू कंटिगुअस स्टेट्स ऑफ वेस्ट बंगाल, बिहार एंड विच हैव लेसर रेवेन्यू देन उड़ीसा। तो साहब, इसको रैशनलाइज करने की ज़रूरत है। हमें और इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए। हम आपको रेवेन्यू देते हैं और भी देंगे, हमें आप इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ा के दीजिए। कुछ ऐसे रूट्स हैं, कलाहंडी, बलांगीर, कोरापुट, केबीके एरियाज में, गरीब एरियाज में, जिसमें प्रॉफिटेबिलिटी देखने से नहीं होगा, वो सोशल रूट्स हैं। नहीं तो इनकी टीम जाती है, देखती है क्या प्रॉफिट आएगा, या रेलवे लगाएंगे हम क्या प्रॉफिट आएगा, और उससे वो डिटरमिन करते हैं। चिकन एंड एग स्टोरी है। तो मेरा रिक्वेस्ट है कि जहां लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म है, रीजनल डिस्पेरिटीज हैं, वहां रेलवे को सोशल सर्विस देनी चाहिए। सर, अब मैं आता हूं जनरल सजेशंस पे। इनके एक स्पीकर और हैं तिरके जी। सर, वो हमको 9 मिनट मिलेगा उनको, कोई बात नहीं, 3-4 मिनट अपना समय जितना करना है वैसे ही वैसे क्या है जी। सर, जल्दी जल्दी आता हूँ, समय कम है। 9 मिनट आप लोग, मंत्री जी कहते हैं बजट में कि 20% रिडक्शन हुआ है एक्सीडेंट्स में, ठीक है, पर हमको 0 एक्सीडेंट रिजीम चाहिए। गुंडागिर्दी होती है रेलवेज में, ऑटोमेटिक डोर्स चाहिए। और रेलवे में चलते हैं तो ऑटोमेटिक डोर्स जब होंगे, जब बंद हो जाएंगे, रेलगाड़ी चलेगी, ना कोई किसी को फेंक पाएगा, ना कोई अंदर घुस पाएगा, ना गुंडागिर्दी कर पाएगा। तो रेलवे आप ऑटोमेटिक ट्रेन चलाएंगे, सब करेंगे, अच्छी बात है, हमको आप ऑटोमेटिक डोर्स दीजिए रेलगाड़ी के अंदर। पैसेंजर वॉल्यूम आपकी कम होती जा रही है। 2015-16 में आपके 2-3% कम हो गई है। आगे से फिगर्स मेरे पास है, समय नहीं है इसलिए नहीं बोल रहा। हम चाहते हैं न्यू कोचेस दीजिए हमको, न्यू कोचेस दीजिए। आगे आप कटाभांजी, कलाहंडी ऐसी जगह हैं जहाँ वैगन फैक्ट्रीज होनी चाहिए उड़ीसा में, वो कंसिडर कीजिए देने के लिए। प्लेटफॉर्म स्ट्रेंथन कीजिए, प्लेटफॉर्म टिकट्स जिसमें गुंडे घुसते हैं अंदर, पॉकेट मार घुसते हैं अंदर, चोर घुसते हैं अंदर, उसको स्ट्रेंथन कीजिए। ऑटोमेटिक वेंडिंग मशीन दीजिए, फेयर कलेक्शन सिस्टम दीजिए सब। और एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा जल्दी जल्दी समय के अनुसार, कि हम आउटसोर्स कर देते हैं हमारी मैन्युफैक्चरिंग। एक हम रेलवे लाइन कॉस्ट अबाउट 10 करोड़ पर किलोमीटर, ये हम यहाँ नहीं, हम इसको आउटसोर्स कर देते हैं विदेश कंपनियों को। क्यों नहीं रेलवेज खुद या इंडियन कंपनीज को देके मेक इन इंडिया जो नारा सरकार करती है, यहाँ बनाया जाए इस चीज़ को। मैं आपसे यही कहूँगा कि आप लोग क्रॉस सब्सिडाइजेशन, जो आपके फ्रेट फेयर्स हैं, दे आर परहैप्स 150% मोर देन द कॉस्ट, बिकॉज यू आर नॉट इंक्रीसिंग द पैसेंजर फेयर्स, यू आर क्रॉस सब्सिडाइजेशन यू आर डूइंग बाय इंक्रीसिंग द फ्रेट फेयर्स। नतीजा ये हो रहा है साहब कि आपसे गुड्स अब आपसे जा रहे हैं बाय रोड चले जा रहे हैं, बाय ट्रक्स चले जा रहे हैं, यू आर लूजिंग बिजनेस। आपकी जो ट्रेन सर्विसेज कम होती जा रही हैं, दे आर गोइंग टू, पैसेंजर्स आर गोइंग अक्रॉस टू द इंडियन रेलवेज, टू द एयर इंडिया टू ट्रैवल, दे आर लीविंग द रेलवे ट्रैवल। हम इसको मानेंगे जब हाई फ्लोन पैसेंजर्स से वी विल नॉट ट्रैवल बाय एयर,
they will travel by train and they will want to use the trains more than the air, then we will know the efficiency of the railways. So I think my time is up. My colleague will be speaking more. I heartily support the railway minister. He is one of his kind. जो हमारे कोलीग कह रहे थे कि ये इनका कॉरिडोर खाली रहता है, it is for the reason that he has decentralized all the decisions in different zones. ये आराम से बैठते हैं. He really is one of his kind of a minister, and I really thank him for supporting Odisha in the budget. Thank you very much. धन्यवाद.